नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं साबिर रेफ्रिजरेशन। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा डबल डोर फ्रिज का कनेक्शन किस प्रकार किया जाता है। तो दोस्तों, डबल डोर फ्रिज में क्या क्या आइटम लगे होते हैं आप वीडियो में देख सकते हैं। नंबर 1 पर थर्मोस्टेट, नंबर 1 पर आता है कंप्रेसर, थर्मोस्टेट, बायोमेटल, फिर स्विच, बल्ब, फैन, हीटर जो आइस बॉक्स में ज़्यादा बर्फ़ जमने की वजह से हीटर ऑन हो जाता है। फिर आता है टाइमर, उसके बाद कंप्रेसर ऑन हो जाता है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल साबिर रेफ्रिजरेशन को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैंने आपको पूरा डायग्राम इस वीडियो के माध्यम से बनाया हुआ है। आप देख सकते हैं किस प्रकार ये कूलिंग मोड ऑन हो गया है, कंप्रेसर हमारा ऑन हो चुका है।